कैसे हैं आप सब। तो आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर गढ़वाली यूट्यूबर SM बहुगुना। तो जैसे कि आप लोगों को पता चल गया होगा कि मैं आज के इस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ। टाइटल में तो थोड़ा बहुत आइडिया आ ही जाता है। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ अपना लेबर पेन एंड नॉर्मल डिलीवरी का एक्सपीरियंस। तो पहले जो मैंने वीडियो डाला था वो था फर्स्ट रिस्की प्रेगनेंसी पे। आज जिन्होंने नहीं देखा है वो उसको भी ज़रूर देखना, क्योंकि इन्हीं एक्सपीरियंस को देख के हमारा भी एक्सपीरियंस बढ़ता है। क्योंकि मैंने खुद बहुत ज़्यादा वीडियोस देखी थी, फर्स्ट में भी सेकंड में भी, क्योंकि इन सब वीडियोस को देख के ही हमें हिम्मत मिलती है या हमें पता चलता है कि हाँ ऐसा भी होता है, ऐसा भी होता है। तो आप लोग भी ज़रूर देखना मेरा जो इससे पहले वाला वीडियो है प्रेगनेंसी रिलेटेड। तो आज का जो वीडियो है वो मेरे सारांश है उसके टाइम का है। तो इस वाले वीडियो को बताते हुए मेरे फेस पे स्माइल आ गई है, क्योंकि वो नेचुरली होता है जब आपके साथ थोड़ा गलत हुआ हो, मतलब जो सोचा ना हो वो हुआ हो, उसको बोलते हुए बिल्कुल एक निराशा सी आ जाती है मुंह पे। वो सब कुछ याद आने लगता है ना बोलते हुए भी, पर इस टाइम पे सारांश के टाइम पर जो हुआ अच्छा हुआ, तो इस टाइम पे ऑटोमेटिकली फेस पे स्माइल आ ही जाएगी। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। मैं आप लोगों को बताती हूँ, शुरू से ही बताती हूँ कि जब मेरा फर्स्ट केस ऐसा हुआ था उसके बाद 10 मंथ के बाद मैंने फिर से सारांश को कंसीव किया था, मतलब सेकेंड प्रेगनेंसी हुई थी। तो सेकेंड प्रेगनेंसी में मेरा डॉक्टर अर्चना लूथरा से ही ट्रीटमेंट चला था, क्योंकि फर्स्ट उन्होंने फर्स्ट वो शुरू से मुझे नहीं देख रही थी। वो लास्ट में जब मैं बहुत बुरी तरह से कहते हैं ना अटक गई थी कि कहाँ अब क्या होगा, कहाँ जाऊँ, तब जाके उन्होंने मेरा केस लिया था। और तब से वो मेरे लिए होता है ना, जो तुम्हें उम्मीद की किरण दिखाता है वो तुम्हारे लिए भगवान हो जाते हैं। तो इसलिए मैंने ठान लिया था उसी टाइम पे कि जो सेकंड होगा प्रेगनेंसी वो मैं उन्हीं से ही करवाऊंगी चेकअप अपना पूरा 9 महीने तक, क्योंकि एक ट्रस्ट बन जाता है आपका। तो वही मेरा बन चुका था उनके साथ। और फिर जब मैंने सारांश को कंसीव किया था उस टाइम पे था 2015 मार्च। तो 2015 में मार्च में मैंने उसको कंसीव किया। फिर फर्स्ट जब मुझे पता चला, तो होता है ना जब फर्स्ट आपके साथ ऐसा कुछ हो जाए, वैसे तो आजकल नॉर्मली सब डरे हुए ही रहते हैं, पर ऐसा होता है जब फर्स्ट केस ऐसा हो जाए तो सेकंड में बहुत ज़्यादा डर लगता है। ना चाहते हुए भी नेगेटिव थॉट्स मन में आते हैं, नेगेटिव चीज़ें मन में आती हैं कि यार ऐसा ना हो जाए, वैसा ना हो जाए। और मुझे तो ऐसा था कि निराला ही कुछ केस हो गया था मेरे साथ, जो कभी सुना नहीं था, कभी देखा नहीं था। तो यही था कि सेकंड में भी ऐसा ना हो जाए, क्योंकि ये तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर आपके साथ पहले ऐसा होगा तो सेकंड में चांसेस भी रहते हैं। और इसलिए मैं बहुत ज़्यादा डरी हुई थी। तो पहले महीने में ही मैं अर्चना लूथरा डॉक्टर के पास गई थी। तो उनको भी मेरी पिछली जो हिस्ट्री थी वो पता थी, इसलिए उन्होंने भी शुरू से ही बहुत ध्यान रखा। उन्होंने मुझे जाते ही फर्स्ट टाइम जब मैंने उन पे विज़िट किया, उन्होंने सारे टेस्ट वेस्ट किए जो भी इम्पोर्टेंट टेस्ट थे, और फिर उन्होंने मुझे बुलाया सेकेंड मंथ में, क्योंकि फर्स्ट मंथ में जब हमें पता चलता है तो 4 वीक्स हो जाते हैं। और सेकेंड मंथ में जो मेरे थे 8 वीक से पहले ही उन्होंने मुझे बुला लिया था, बोला था 6 या 7 वीक में आ जाना। तो 7 वीक में गई थी उनके पास। तो उन्होंने उस टाइम पे मुझे बोला था कि हम अल्ट्रासाउंड करेंगे, अल्ट्रासाउंड करवा लो, तब पता चल जाएगा कि बेबी का ग्रोथ कैसा है कैसा नहीं है। क्योंकि मैं तो डरी ही हुई थी, और ऐसा केस देखकर वो भी मेरे साथ बहुत ज़्यादा थोड़ा थी, भाई शुरू से ही देखभाल करनी पड़ेगी तो ही आगे जाके सही होगा। तो सेकेंड उसमें उन्होंने मेरा अल्ट्रासाउंड के लिए मुझे भेजा सेकेंड मंथ में। तो उसमें 7 वीक था, उस टाइम पे उन्होंने अल्ट्रासाउंड किया। अल्ट्रासाउंड जो कर रहे थे उन्होंने थोड़ी सी बोला कि चलो अभी आपको डॉक्टर ही बता देंगे क्या करना है, क्योंकि उनके रिएक्शन को देख के मुझे पता चल गया था कि कुछ गड़बड़ है, तभी ये ऐसा कर रही हैं। तो जब मैं डॉक्टर से मिली अर्चना लूथरा से, तो उन्होंने बोला कि 7 वीक हो चुके हैं, अब तक बच्चे की हार्ट बीट आ जानी चाहिए थी, पर आपके बेबी की हार्ट बीट अभी तक नहीं आई है, तो 1 वीक हम और वेट करेंगे। अगर सेकेंड मंथ कंप्लीट होने तक नहीं आएगी,
फिर कुछ सोचना पड़ेगा, आगे दिक्कत हो सकती है। तो फिर वही चीज़ हो गई थी जो मैंने सोचा था कि यार वही वाला काम ना हो जाए जो फर्स्ट में हुआ था। मैं फिर से नहीं झेल सकती, क्योंकि कोई भी चीज़ हो आप कितना झेलोगे, इतनी बड़ी चीज़ मैं दोबारा नहीं झेल सकती थी। इसलिए मैंने मतलब घर आके पूरा 1 हफ्ता मेरा कैसा कटा है मैं ही जानती हूँ, बहुत बुरा। तो जैसे ना कैसे मेरे 7 दिन कट गए। 8th वीक में मैं गई, तो उन्होंने फिर से अल्ट्रासाउंड किया। तो उस अल्ट्रासाउंड में हार्ट बीट आ चुकी थी। तो उस टाइम पे मैं इतनी खुश हुई थी, मतलब इतनी खुश हो गई थी। मैं 9 मंथ पूरे हो चुके हैं सक्सेसफुली कंप्लीट। बहुत बड़ी बात है। कहाँ डॉक्टर बोल रही थी कि सोचना पड़ेगा, कहाँ हो चुका है, ठीक हो चुका है सब कुछ। तो फिर उन्होंने मुझे स्टार्टिंग में भी इंजेक्शन्स दिए थे, 3-4 इंजेक्शन्स। वो बहुत पेनफुल से होते हैं। 3 मंथ्स तक वो मुझे लगे थे। तो ऐसा हुआ। फिर धीरे धीरे करके मैं हर महीने उनके पास चेकअप के लिए जाती थी। दवाई मेरी चल रही थी अच्छी खासी। तो ऐसे करते करते 5 मंथ हो गए। 5th मंथ में लेवल 2 अल्ट्रासाउंड होता है। अब होता मतलब 4-5 साल से हो रहा है, पहले इतना नहीं था, अब होने लग गया है लेवल 2 अल्ट्रासाउंड। उसमें सब कुछ पता चल जाता है कि बेबी के कोई पार्ट डिफेक्टेड तो नहीं है या कुछ भी गड़बड़ तो नहीं है। तो वहाँ पे जब जाना था, जब भी अल्ट्रासाउंड होता था, तो मेरे ऐसा होता था जैसे पता नहीं क्या निकलेगा, क्या होगा, कैसे होगा। तो सेकंड लेवल 2 अल्ट्रासाउंड के लिए मैं चली गई। तो वहाँ पर वो हॉस्पिटल में नहीं होता है, वो किसी और लैब, आपको किसी और जगह पे भेजते हैं। तो उन्होंने मुझे बोला कि बेबी तो सही है, बिल्कुल अच्छा है आपका अल्ट्रासाउंड। पर फिर मैंने उनको बोला कि मेरा फर्स्ट केस ऐसा हुआ था, सेकंड में तो नहीं होगा दोबारा से। तो उन्होंने बोला जब आपका फर्स्ट प्रीमेच्योर डिलीवरी रहती है तो सेकंड में 90% चांसेस रहते हैं कि आपका प्रीमेच्योर डिलीवरी हो। तो फिर मैं फिर से डर गई और उन्होंने बोला प्री मैच्योर डिलीवरी होना ठीक नहीं है बेबी के लिए, हेल्थ के लिए। तो मैं फिर से घबरा गई, क्योंकि होता है ना कि ज़रा सी तुम्हें कोई नेगेटिव 1% भी चीज़ बोल दे तो तुम उसको 100% मान लेते हो। तो मैं डर चुकी थी। और फिर मैं वो रिपोर्ट लेके लूथरा डॉक्टर पे गई। तो उन्होंने बोला ऐसा कुछ नहीं होता है, ये सब डिपेंड करता है, किसी किसी पे डिपेंड करता है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि फ़र्स्ट ऐसा हो गया तो सेकंड भी ऐसा होगा। तो उन्होंने थोड़ा सा मुझे फिर से होप दी। फिर मैं घर आई, मेरा आराम से 8 मंथ में मैं बहुत ज़्यादा डरी हुई थी, क्योंकि फ़र्स्ट मेरा ऐसा ही हुआ था। तो 8 मंथ मुझे हुआ, मैं बिल्कुल बेड रेस्ट पे चली गई थी, बिल्कुल बेड रेस्ट पे। मतलब वॉक करती थी हल्की फुल्की सुबह शाम, उसके बाद कुछ नहीं, क्योंकि डर एक चीज़ होती है ना, वो कुछ भी करवा सकती है। तो उस टाइम पे मैं बहुत ज़्यादा डरी हुई थी 8th मंथ में। तो 8 मंथ में ऐसा होता था, मुझे फॉल्स कॉन्ट्रैक्शन बहुत ज़्यादा आते थे, बहुत ज़्यादा। मैं एकदम सोचती थी कि अभी हॉस्पिटल चलो, अभी हॉस्पिटल चलो। पर ऐसा होता था थोड़ी देर बाद वो बंद हो जाते थे। काफ़ी सारी लेडीज़ को ऐसा होता होगा कि फॉल्स कॉन्ट्रैक्शन कभी कभी इतने ज़्यादा आने लग जाते हैं, ऐसा लगता है डिलीवरी पेन ही उठ गया है। तो वो मुझे 8 मंथ में बहुत ज़्यादा हुआ, फॉल्स कॉन्ट्रैक्शन आना, ये होना वो होना। तो इसी डर के कारण मैंने कहीं भी ट्रैवल नहीं किया। अपने पूरे 9 मंथ में मैं कहीं भी नहीं गई, सिर्फ घर में रही और डॉक्टर के पास गई, और कहीं मैं नहीं जाती थी। सब कुछ मैंने बंद कर दिया था। फास्ट फूड, मतलब जिस चीज़ से मुझे शक होता था कि इससे ऐसा हुआ होगा या कुछ भी, वो सब मैंने बंद कर दिया था। मैं सिर्फ खाना खाती थी, फ्रूट्स खाती थी और दवाई खाती थी, और कुछ नहीं। तो मेरा 8 मंथ जैसे तैसे कट गया रेस्ट कर करके। तो मुझे जब 8 मंथ मेरा कंप्लीट हो गया, फिर जाके मुझे बहुत बड़ा रिलीफ मिला, ये कि मेरा 8 मंथ कंप्लीट हो गया। 9th में बोलते हैं कभी भी डिलीवरी हो जाए, पर 8th में नहीं होनी चाहिए। 8 बहुत डेंजरस रहता है। तो 9 मंथ जब लगा तो उन्होंने मुझे वीकली बुलाना शुरू कर दिया चेकअप के लिए। तो ऐसे ही मेरी नवंबर 27 को ड्यू डेट थी। तो उन्होंने बोला कि तुम हर हफ्ते आना। तो थोड़े दिनों के लिए, मैं 1 हफ्ते के लिए वो बाहर भी गए थे, तो उन्होंने किसी और डॉक्टर को अपने वहाँ पे रखा हुआ था। तो 1-2 बार उन्होंने भी मेरा चेकअप किया, वो भी बहुत अच्छी डॉक्टर थी। तो जब नवंबर आ गया और मेरी ड्यू डेट पास आने वाली थी, तो उन्होंने बोला कि ऐसा होता है, हम 32 वीक्स कंप्लीट होने पर आपकी डिलीवरी कर देंगे,
क्योंकि फर्स्ट केस ऐसा है तो हम सेकंड में रिस्क नहीं ले सकते, क्योंकि ऐसा होता है ना, फर्स्ट केस से सब डरे हुए थे, तो डॉक्टर के लिए भी वो नया ही कुछ चीज़ थी। तो इसलिए उन्होंने कहा हम आपको पेन कर मतलब नेचुरल पेन तो आएंगे, पता नहीं आएंगे, तो हम आपको आर्टिफिशियल पेन देंगे, उससे आपकी डिलीवरी करवा देंगे। तो ऐसा हुआ। फिर 11 नवंबर तक, पहले उन्होंने मुझे 6 नवंबर को बुलाया, 6 नवंबर और 27 ड्यू डेट थी। 6 नवंबर को उन्होंने मुझे बोला 1 वीक बाद हम फिर से चेक करेंगे, अगर आपकी डिलीवरी मतलब आपको नेचुरल पेन नहीं उठे फिर हम आपको आर्टिफिशियल पेन देके करवा लेंगे। क्योंकि ऐसा होता है कि फर्स्ट प्रेगनेंसी नॉर्मल हो तो सेकंड भी नॉर्मल के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि बिल्कुल नॉर्मल ही होगी, पर चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो उन्होंने बोला था हो जाएगा आपका नॉर्मल, क्योंकि बेबी की पोजीशन भी बिल्कुल ठीक थी। 6 मंथ से ही मैं उनको पूछ रही थी कि बेबी की पोजीशन कैसी है, तो वो बोलते थे ठीक है, बिल्कुल जैसी होनी चाहिए वैसी है। और बाकी वेट की बात होती है तो वेट मेरा पूरी प्रेगनेंसी में 14 से 15 kg बढ़ा था। तो इतना नॉर्मल था, इतना बढ़ना चाहिए, क्योंकि ऐसा होता है किसी किसी का बहुत कम बढ़ता है, किसी का बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, पर मेरा ठीक बढ़ा था। 14 से 15 kg नॉर्मल है, इतना बढ़ता ही है। उन्होंने मुझे बोला नेक्स्ट वीक मैं आपको एडमिट कर लूँगी, क्योंकि वो भी ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकती थी और हमको भी ज़्यादा रिस्क नहीं लेना था। तो 11 नवंबर को उन्होंने मुझे बुलाया था कि 11 नवंबर को आ जाना। तो 11 नवंबर को 2015 में थी दिवाली, तो दिवाली के दिन मैं नहीं गई, क्योंकि ऐसा होता है ना, त्यौहार होता है तो त्यौहार के दिन घर में ही अच्छा लगता है, और सबको मतलब त्यौहार के दिन मैं जानबूझ के, या तो नेचुरल खुद ही पेन उठ जाए तो मैं चली भी जाऊँ, अब जानबूझ के जाऊँगी एडमिट हो जाऊँगी तो फिर उसका क्या फ़ायदा है। फिर मैं 12 को गई थी, 12 नवंबर को मैं गई थी। तो उन्होंने फिर से चेक किया, उन्होंने बोला अभी थोड़ा टाइम और है, देख लेते हैं, 1 वीक और देख लेते हैं। तो उस टाइम पे एक तो बातें बहुत ज़्यादा सुनने में आती हैं कि ये खाया करो, वो खाया करो, घी डाल के पिया करो, ये पिया करो, वो पिया करो। मतलब एक तो पता नहीं चलता है क्या क्या करें क्या ना करें, पर दूध में घी डाल के तो मैंने पिया था, 1 हफ्ते मैंने पिया था, ज़्यादा नहीं, क्योंकि ज़्यादा भी गर्म हो जाता है। तो जब लास्ट में जब उन्होंने मुझे बोल दिया था कि अब मैं आपको एडमिट कर दूँगी, उस टाइम पे मैंने पिया, क्योंकि बस ये होता है ना कि नेचुरली पेन उठ जाए तो ज़्यादा अच्छे हैं, क्योंकि आर्टिफिशियल पेन उठते हैं तो वो बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा सहन नहीं कर सकता है कोई, ऐसे होते हैं। तो दूध में घी डाल के मैंने पिया। मैंने 12 को स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि उन्होंने मुझे 16 को बुलाया था। तो फिर मैं 16 को, ऐसा होता रहता था 9 मंथ में भी कि मुझे फॉल्स कॉन्ट्रैक्शन आते थे, बार बार आते रहते थे। तो हम लोग क्या करते थे, बैग पैक करके रखते थे और हॉस्पिटल चले जाते थे, भाई मुझे पेन हो रहा है, मुझे पेन हो रहा है, वो वहाँ जाके ठीक हो जाते थे। तो 2-3 बार ऐसा हुआ था मेरे साथ 9 मंथ में। तो मैंने सोचा यार अब हो क्यों नहीं देते, क्योंकि एक टाइम ऐसा आता है कि बस आप बिल्कुल हार मान जाते हो कि बस बहुत हो गया, अब हो जाना चाहिए। क्योंकि इतनी मेहनत करके अगर कुछ गलत हो जाता है तो ऐसा होता है ना, अगर नेगेटिव भी आपका दिमाग चलता है। मेरा तो नेगेटिव उस टाइम पे ऐसा था, 50% पॉजिटिव था, 50% नेगेटिव था, क्योंकि वो तो होना ही था। जब फर्स्ट ऐसा केस हो जाए तो सेकंड में तो डर लगता ही है, जब तक अपनी आंखों के सामने ना हो जाए सही से। फिर उन्होंने मुझे 16 को बुलाया था कि 16 को आना। तो फिर 16 को हम लोग गए, हल्का हल्का पेन मुझे हो रहा था, तो 16 को हम लोग गए। मैं फिर से बैग वैग ही लेके गई थी, क्योंकि उन्होंने हर बार ऐसे बोला था मैं एडमिट कर दूँगी, पर उन्हें लगता होगा कि अभी टाइम है, अभी जल्दी एडमिट नहीं कर सकते, तो वो मुझे घर भेज देते थे। तो उस टाइम पे हम गए, तो मैंने उनको बताया मुझे हल्का हल्का पेन हो रहा है। तो उन्होंने क्या करा, कुछ ऐसे टेस्ट होता है, उसमें उनको थोड़ी गड़बड़ लगी कि बेबी रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, क्योंकि वो सही में उस टाइम पे आगे पीछे तो बहुत ज़्यादा किक करता था बेबी, पर उस टाइम पे बेबी बिल्कुल रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा था। तो उन्होंने क्या करा, मतलब उन्होंने ये सही समझा कि एडमिट अब कर ही देते हैं, क्योंकि 27 की मेरी डेट थी, ड्यू डेट, और 16 हो चुकी थी। तो 16 की सुबह चली गई थी मैं 9 बजे, तो 12 बजे तक अल्ट्रासाउंड वगैरह करके उन्होंने बोला कि भाई आपको एडमिट होना पड़ेगा, क्योंकि आपका बेबी रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, तो वो हमें बार बार चेक करना पड़ेगा। फिर उसको करने के बाद उन्होंने
अल्ट्रासाउंड भी किया, चेक किया अल्ट्रासाउंड में कि सब कुछ ठीक है कि नहीं है। तो अल्ट्रासाउंड जब किया तब सब नॉर्मल था। उन्होंने बोला तुम एडमिट हो जाओ क्योंकि तुम्हें कॉन्ट्रैक्शंस आ रहे हैं नेचुरली, तो ठीक है हो जाओ एडमिट। क्योंकि अब घर जाऊंगी फिर 2-3 घंटे बाद फिर मुझे आना पड़ता, क्योंकि ऐसे पता नहीं चलता है ना कि कब तुम्हें तेज़ तेज़ पेन उठ जाए। तो उन्होंने मुझे एडमिट होने के लिए बोला, मैं एडमिट हो गई 12 बजे। फिर हमने घर फ़ोन किया तो मैंने अपनी जेठानी को बोला भाई यहाँ पे आ जाओ क्योंकि अकेले आप नहीं हैंडल कर सकते हो। मनीष तो थे ही मेरे साथ, तो फिर दीदी भी आ चुकी थी मेरे पास ही 1-1.5 घंटे में। तो ऐसा तो कोई होता है ना साथ में बताने वाला, तो थोड़ा ये रहता है कि हाँ हिम्मत सी रहती है बंधी हुई। फिर दीदी भी आ चुकी थी। फिर 1-1.5 बजे उन्होंने मुझको बोला कि आप कैस्टर ऑयल पी लो। कैस्टर ऑयल मैंने फ़र्स्ट टाइम पे तो नहीं पिया था, सेकंड टाइम पे मुझे वो जब पिया मैंने, बहुत गंदी हालत हो गई थी उससे। तो उससे क्या होता है, उससे पेट आपका साफ हो जाता है, उससे डिलीवरी के लिए सही रहता है मतलब वो। तो गर्म दूध में डाल के पिया था मैंने। उसके बाद कुछ नहीं खाना था, हल्का फुल्का खा सकते थे, खाना नहीं खाना था। तो कैस्टर ऑयल पीने के बाद मुझे थोड़े पेन और तेज़ उठने लग गए थे। तो फिर 5 बजे 6 बजे पेन होते जा रहे हैं और बढ़ते जा रहे हैं। नर्स आ रही हैं, चेकअप कर रही हैं, मतलब फिर रात के 8 बज गए, डॉक्टर को भी घर जाना था। फिर डॉक्टर मुझे देखने आई, उन्होंने बोला अभी तो टाइम है। तो उन्होंने क्या किया, मुझे दूसरे रूम में शिफ्ट कर दिया और वहाँ पे ग्लूकोज भी चढ़ा दिया था। ग्लूकोज में उन्होंने कुछ इंजेक्शन डाला, वो मुझे चढ़ा दिया। तो उसके बाद क्या हुआ, दर्द मेरे बहुत ज़्यादा बढ़ चुके थे। मतलब रात को 11-12 बजे तक इतने दर्द हो रहे थे कि कोई मेरे पास आ क्यों नहीं रहा है, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। मतलब इतने पेन हो रहे थे कि कोई लेके जाओ मुझे डिलीवरी रूम में, भाई बहुत दर्द हो रहा है। तो पर कोई भी चेक करने आता था तो बोलता था अभी बहुत टाइम है, अभी बहुत टाइम है। और मुझे ऐसा लगता था कि भाई लास्ट टाइम है, चेक कर लो। उन्होंने मुझको एक दवाई भी दी थी, उससे और तेज़ वो कॉन्ट्रैक्शंस उठने लग गए थे। तो एक तरीके से बहुत जल्दी, मतलब बहुत जल्दी आ रहे थे। तो उसमें ना सो पा रहे थे ना रेस्ट कर पा रहे थे, बहुत बुरी हालत हो गई थी। तो फिर एक खुशी ये भी थी कि इसके बाद मेरा बेबी आएगा, इसके बाद मुझे बहुत बड़ी खुशी मिलेगी। पर एक ये भी था यार, ये दर्द कितना हो रहा है। तो बस वही मेन दर्द हैं जो उस टाइम पे होते हैं। फिर जो उसके बाद डिलीवरी का दर्द है वो कुछ नहीं होता, वो पता भी नहीं चलता है क्या हो गया, कब हो गया। तो 12-1-1:30 बजे 2 बजे तक मेरी पेन बिल्कुल गायब। मतलब कुछ है ही नहीं, ऐसा लग रहा है कुछ था ही नहीं दर्द। मैं सो गई 1-1.5 घंटा। फिर मेरी मम्मी का कॉल आया कि क्या हुआ भाई, कुछ हुआ है, क्या हो रहा है। तो मैंने बोला अभी तो कुछ भी नहीं हो रहा है, मैं तो सो रही थी आराम से, मेरे दर्द गायब हो गए। तो वो भी सोच रहे यार इसके दर्द गायब हो गए, ऐसे कैसे हो गया। फिर सुबह के टाइम पे 4 बजे लूथरा डॉक्टर आई चेकअप करने के लिए। तो उस टाइम पे जाके उन्होंने वाटर ड्रॉप किया मेरा, वो अब तब तक नहीं हुआ था। फिर जाके उन्होंने मुझे बोला अब मत लेटना, अब तुम खड़े होके अपना पेन को बढ़ाओ। क्योंकि ऐसा होता है कि खड़े होके अगर हम चलते रहेंगे, वॉक करते रहेंगे तो वो पेन बढ़ते हैं। तो नॉर्मली पेन बढ़ाने के लिए ऐसा होता है कि चलते रहो आराम से, तो पेन बढ़ जाते हैं। तो मैं 4:30 बजे से 5 बजे तक कभी बैठ रही थी, कभी खड़ी हो रही थी, कभी चल रही थी। मतलब उस टाइम पे तो ऐसा हो गया था कि बस क्या हो जाएगा। तो चल के मैंने पेन बढ़ाए हैं। बस ज़्यादा नहीं चला जाता है, ऐसा नहीं है कि चला जाता है, बस खड़े रहो किसी चीज़ को सहारा लेकर। तो दोनों लोग कुछ ना कुछ करने में लगे हुए थे, क्योंकि ऐसा होता है ना सामने अगर तुम्हारे को इतना दर्द में रहता है तो देखा नहीं जाता है बिल्कुल भी। तो तुम सोचते हो कि मैं इसके लिए क्या करूँ। तो हस्बैंड की हालत भी बहुत बुरी हो जाती है अपनी वाइफ को देख के। ऐसा लगता है कि यार मैं कुछ कर पाता है इसके लिए, पर कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। तो उस टाइम पे इतने पेन होने लग गए थे कि बस मुझे ऐसा लगता था अब तो डॉक्टर को बुलाओ। मतलब 5:30 बज चुके थे, लास्ट मेरा बहुत मतलब पेन उठ चुके थे लास्ट तक। तो
वहाँ पे जो सिस्टर थी उन्होंने चेक किया, उन्होंने बोला कि हाँ भाई हो चुका है टाइम डिलीवरी करने का। तो वो मुझे डिलीवरी रूम तक लेके गए। वहाँ तक जाने में भी मेरी हालत ख़राब हो गई। फिर डिलीवरी रूम में उन्होंने मुझे, डॉक्टर भी आ चुकी थी 5:45 बजे तक, तो डिलीवरी रूम में उन्होंने मेरे को लिटाया। फिर जो भी वो प्रोसेस करते हैं उसके बाद वो किया। उसके बाद मतलब डिलीवरी रूम में जाने के बाद आपको कुछ पता नहीं चलता है, क्योंकि आपको इतना वो हो चुका होता है पहले ही पेन कि आपको बाद में कुछ फील नहीं होता है। क्योंकि अब वैक्सीनेशंस भी ऐसी आ चुकी हैं कि कुछ पता ही नहीं चलता है कब क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। इंजेक्शंस इतने आ गए हैं, अब पेनलेस डिलीवरी होने लगी है, तो मतलब काफ़ी अच्छी चीज़ें हो चुकी हैं जो कि इतना पेन नहीं होता है अब। तो ऐसा हुआ था। फिर 6:14 पे सारांश हो गया था नॉर्मली। तो 6:14 पे रोने की आवाज़ मुझे सुनाई दे गई थी। फिर मैंने डॉक्टर से पूछा कि सब ठीक है ना। मेरा पहला क्वेश्चन यही था कि सब ठीक है ना। तो उन्होंने बोला अभी देख रहे हैं। तो जब उन्होंने ऐसे बोला फिर मेरे को हो गया यार कि फिर से ऐसे बोल रहे हैं अभी देखते हैं, क्योंकि वो मैंने बोला क्या हुआ, सब ठीक है ना। फिर उन्होंने बोला अभी बताते हैं अभी बताते हैं। तो उन्होंने सब मतलब बेबी को क्लीन किया, कपड़े जो थे कपड़े पहनाए। तो बेबी को क्लीन करने के बाद 4-5 मिनट बाद उन्होंने मुझे बोला सब ठीक है, बेबी हेल्दी है। तो सारांश हुआ था 3.25 किलो का। तो बस मतलब मैं तो ऐसा सोच रही थी, बस ये सुनने के बाद मेरे सारे दर्द सब दुख सब दूर हो गए कि चलो हो गया। क्योंकि ऐसा लगता है कि बहुत बड़ी अचीवमेंट आपको मिल गई है। वो हो गया। उसके बाद जब मैंने उसके रोने की आवाज़ सुन ली फिर जाके मुझे बहुत सुकून मिला। तब फिर उन्होंने स्टिचेस जो भी लगते हैं, अपना जो भी प्रोसेस रहता है उसके बाद का वो किया। तो 15 मिनट मुझे भी अंदर लग गए थे। वो सारांश को बाहर उसके पापा के पास पकड़ा के आ गए थे। तो उसके बाद मैं लेके आ गए। तो तब उन्होंने सारांश को देखने के लिए एक डॉक्टर ने आना था, क्योंकि जो स्पेशलिस्ट रहते हैं बेबी का चेकअप करने के लिए वो नहीं आए थे तब तक भी मुझे मतलब 1% था कि यार एक बार चेकअप हो जाता फिर ठीक रहता। तो नेक्स्ट डे वो आए थे। नॉर्मल डिलीवरी में ऐसा होता है आपको 1 से 2 या 3 दिन रखते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, पर सेकेंड डिलीवरी में मुझे ऐसा रहा कि फर्स्ट डिलीवरी में तो मुझे बहुत ज़्यादा पेन होता था। एक तो दुख बहुत था, ऊपर से पेन भी। दुख के लिए मतलब जो दुख था उसी से ही पेन होता होगा, मैं ये मानती हूँ। क्योंकि सेकंड में भी वही प्रोसेस था पर मुझे पेन बिल्कुल नहीं हुआ। सेकंड में मैं खुद सब कुछ कर लेती थी, खुद उठ जाती थी, खुद सारांश को ले लेती थी, मतलब किसी की मुझे ज़्यादा हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो वो खुशी के ही कारण हुआ जो भी मैं कर पा रही थी। ज़रूरी नहीं है कि आपका फर्स्ट बेबी प्रीमेच्योर है तो सेकंड भी प्रीमेच्योर होगा, क्योंकि सब अपनी अपनी बॉडी पे डिपेंड करता है। तो डॉक्टर ने मुझे बिल्कुल ठीक बोला था कि ज़रूरी नहीं है, सब टाइम पे डिपेंड है, बॉडी पे डिपेंड है। तो मेरा फर्स्ट जो डिलीवरी था वो 7 मंथ में था और ये वाली जो थी वो ड्यू डेट से 10 दिन पहले हो गई थी। तो सब ठीक था। ये था मेरा डिलीवरी और लेबर पेन का एक्सपीरियंस। तो अपना ख्याल रखिए, अपना ध्यान रखिए, नेगेटिव मत सोचिए बिल्कुल भी, क्योंकि जितना आप नेगेटिव सोचते हैं वो आपके बेबी को दिक्कत पहुंचाता है। ध्यान रखिए तभी आप सबका ध्यान रख पाएंगे। सब मीन्स आपके घर वाले, आपके बच्चे। तो ठीक है फिर गाइज, आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ठीक है फिर, बाय बाय, टेक केयर।